हैंड नीचे रखो और आइज बंद करो और तब खराटे मार के दिखाओ कैसे मारते। मुंह देखो उसका। सुमन की तरह आवाज वैसी निकाल रही है और सुमन की तरह मुंह बना बना के। चलो सो जाओ। ऐसे मारते खराटे। आए चलो फिर से दिखाओ खराटे मार के। चलो खराटे मार के दिखाओ। दिखाओ मारो खराटे। कैसे मारते खराटे? मारो खराटे मार के दिखाओ।